Hey everyone, welcome to the channel. So in this video, we are going to understand the concept of balanced budget multiplier. In the previous video, we have understood what is government expenditure multiplier and we have also understood what is tax multiplier. So in dono se concept banta hai balanced budget multiplier ka. Now first of all, what do we mean by balanced budget multiplier? What is a budget first of all? Government ke liye, yahan pe hum government ke context mein baat karte hain. बजट क्या होता है? बजट होता है हमारा एक्सपेंडिचर कितना है और हमारी इनकम कितनी है, राइट? गवर्नमेंट की इनकम होती है टैक्सेस और गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर जो अमाउंट गवर्नमेंट इकोनॉमी पे स्पेंड करती है. सो बैलेंस्ड बजट का मतलब है दैट गवर्नमेंट्स इनकम इज इक्वल टू द एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट. दैट मीन्स व्हेन टैक्सेस आर इक्वल टू गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर तो हम उसे बैलेंस्ड बजट कहते हैं. दैट मीन्स गवर्नमेंट इज स्पेंडिंग ऑल द अमाउंट दैट इट इज गेटिंग, राइट? So there is no surplus and there is no deficit. इस situation को बोलते हैं balanced budget, right? Now the question comes, what is balanced budget multiplier? Balanced budget multiplier क्या होता है? इसका मतलब है कि government के taxes में जितना change आया है, government अपने expenditure में भी उतना ही change कर रही है. That means change in government expenditure is equal to change in taxes. Keep in mind, we have studied the concept of multiplier. Multiplier क्या होता है? जब किसी spending में change आता है तो national income में कितना change आता है? We want to find that, right? तो balance budget multiplier में हम ये देखेंगे कि जब government अपने expenditure और अपने income को same proportion से change करती है, then what is the change in the national income, right? So I want to find out the impact on national income when the government has a balanced budget. So let's find out the value of the balanced budget multiplier. सबसे पहले that's the equation, क्योंकि अब यहाँ पे हम tax को भी introduce कर रहे हैं और government expenditure को भी introduce कर रहे हैं. In the previous video, I have explained you कि हम taxes को कैसे show करते हैं, right? So the equation is equal to a plus b y minus t plus I plus g. Those who have not seen the previous video, I request you please go and watch that video first. उसमें मैंने tax multiplier अच्छे से explain किया है. The link is there in the description box, right? Now, so इस equation को मैंने modify करके इस form में लिख दिया है. Y terms को हम left hand side पे ले आते हैं और बाकी सब terms को हम right hand side पे ले आते हैं और इसे हम mark करेंगे equation one, right? Now, let's say government के taxes increase हो गए हैं by delta t और government का expenditure increase हो गया है by delta g, right? Taxes को हमने change कर दिया delta t से और government expenditure को change कर दिया delta g से. Keep in mind, ये balanced budget multiplier है, इसलिए दोनों चीज़ें change होंगी, government expenditure भी और tax भी. अब इसे मैं equation में incorporate कर दूंगी, right? So national income में भी change आएगा, that will become y plus delta y. टैक्सेस में चेंज आया, दैट बिकेम टी प्लस डेल्टा टी, और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर में भी चेंज आया, दैट बिकेम जी प्लस डेल्टा जी. इसे मैं मार्क कर दूंगी इक्वेशन टू, राइट? नाउ व्हेन वी सब्ट्रैक्ट इक्वेशन वन फ्रॉम टू, जब इक्वेशन वन को इक्वेशन टू में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, व्हाट विल हैपन? ऑल द टर्म्स एक्सेप्ट डेल्टा टर्म्स, डेल्टा के अलावा जितनी भी टर्म्स हैं वो कैंसिल हो जाएंगी. वाई एंड वाई विल गेट कैंसल्ड, ए एंड ए विल गेट कैंसल्ड, T and T will get cancelled, I will get cancelled and G will also get cancelled. We will be only left with the delta terms. Delta Y bachega, delta T bachega aur delta G bachega. Hamare paas sirf ye terms bachengi. So this is what we will be left with. We will be left with delta Y multiplied by 1 minus B is equal to minus B delta T plus delta G. Hamare paas ye bachega. Now, ab dhyan rakhna hai, ye balanced budget hai. This is a balanced budget. That means डेल्टा टी इज इक्वल टू डेल्टा जी. इसका मतलब चेंज इन टैक्सेस इज इक्वल टू चेंज इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर. नाउ व्हाट वी कैन डू इज वी आर गोइंग टू रिप्लेस दीज टर्म्स इन द इक्वेशन. या तो आप डेल्टा जी की जगह डेल्टा टी लिख दो या डेल्टा टी की जगह डेल्टा जी लिख दो, रिमेन्स वन एंड द सेम थिंग. सो हेयर आई हैव रिप्लेस्ड डेल्टा जी विद डेल्टा टी. यहाँ पे मैंने डेल्टा जी को डेल्टा टी से रिप्लेस कर दिया बिकॉज दे आर इक्वल, डज नॉट मैटर, राइट? तो जब हम इसे फर्दर सॉल्व करेंगे, वी विल गेट, व्हेन वी सॉल्व इट फर्दर, वी विल गेट इट दिस. डेल्टा वाई मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस बी इज इक्वल टू डेल्टा टी मल्टीप्लाई बाय 1 माइनस बी, राइट? और जब इसे डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आएगी 1. इसका मतलब बैलेंस बजट मल्टीप्लायर की वैल्यू
is always and always one. इसका मतलब क्या है? How do we understand this? This means अगर government अपना expenditure और अपने taxes same rate से change करेगी तो national income में भी same ही change आएगा. For example, government के taxes 100 rupees से increase हुए हैं और government अपना expenditure भी 100 rupees से increase करेगी तो national income में भी 100 rupees का ही change आएगा. जो हमने previous concept से पढ़ा है कि government expenditure multiplier क्या होता है, जब government अपना expenditure increase करती है तो national income पे multiple effect आता है, right? But अगर government taxes भी उतने ही increase कर रही है तो नेशनल इनकम पे मल्टीपल इफेक्ट नहीं आएगा, बिल्कुल प्रोपोर्शनेट इफेक्ट आएगा. सो इसका मतलब होता है इफ़ द गवर्नमेंट वांट्स टू इंक्रीज द नेशनल इनकम, अगर गवर्नमेंट चाहती है कि गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर का नेशनल इनकम पे ज़्यादा इम्पैक्ट आए, सो इन दैट केस गवर्नमेंट शुड नॉट इंक्रीज टैक्सेस विद द सेम रेट. गवर्नमेंट को ऐसा नहीं करना चाहिए कि वो टैक्सेस और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को सेम रेट से इंक्रीज कर रही है. इट शुड नॉट डू लाइक दैट. गवर्नमेंट को ज़्यादा इकोनॉमी पे स्पेंड करना चाहिए रादर देन द इनकम. इन दैट वेज कंट्री की नेशनल इनकम या कंट्री का सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम एक्सपैंड करता है. दिस इज द मीनिंग ऑफ द बैलेंस्ड बजट मल्टीप्लायर. नाउ देर इज वन मोर मेथड, देर इज वन वेरी सिंपल मेथड टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ द BBM, दैट इज बैलेंस बजट मल्टीप्लायर. एक बहुत ही सेकेंड और सिंपल मेथड है. नाउ गवर्नमेंट मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या होती है? 1/(1-B). दिस वी हैव कैलकुलेटेड इन द प्रीवियस वीडियो. टैक्स मल्टीप्लायर की वैल्यू होती है -B/(1-B). ये भी हमने प्रीवियस वीडियोज़ में कर लिया है. दोज हैव नॉट सीन, प्लीज़ गो एंड सी दोज वीडियोज. बैलेंस बजट क्या होता है? बैलेंस बजट मीन्स गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर भी चेंज हो रहा है और टैक्स भी चेंज हो रहा है. सो आई कैन से बैलेंस बजट मल्टीप्लायर इज द सम ऑफ गवर्नमेंट मल्टीप्लायर प्लस टैक्स मल्टीप्लायर. अब जब हम इन्हें ऐड करते हैं, if I put the values and I add it, 1/(1-B) plus -B/(1-B), इसे जब ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा 1-B/(1-B) और ये कैंसिल करके अगेन द वैल्यू इज गोइंग टू कम टू बी 1. सो दैट मीन्स द वैल्यू ऑफ अ बैलेंस बजट मल्टीप्लायर इज 1. देर आर टू वेज टू फाइंड आउट द वैल्यू. और इसका मतलब होता है इफ द गवर्नमेंट इज चेंजिंग द एक्सपेंडिचर एज वेल एज द टैक्सेस बाय द सेम रेट, then the national income will change with the equal proportional. In that case, the value of the multiplier is 1, right? So I hope all of you have understood this concept. If you like the video, please give a thumbs up. Do share it with your friends and keep subscribing to the channel for further videos. Thank you so much.